दोस्तों, अगर आपके मोबाइल में भी ईयरफोन मोड का सिंबल आ रहा है और ये ईयरफोन मोड का सिंबल हट नहीं रहा है, जिसके कारण से आपके मोबाइल में कोई भी आवाज़ नहीं आ रही है। अब जब भी आप कोई भी ऑडियो या वीडियो चलाते हैं तो आपको बिना किसी आवाज़ के सुनना पड़ता है, क्योंकि दोस्तों ईयरफोन मोड लगने के कारण मोबाइल का स्पीकर काम नहीं करता है, जिसकी वजह से आपको काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, अगर आप भी इस समस्या को हमेशा के लिए सॉल्व करना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना है। तो दोस्तों, इसका पहला तरीका है कि आपको अपने फ़ोन का जो ईयरफोन का जैक होता है उसमें डस्ट भर जाती है, जिसके कारण उसमें ऑटोमेटिकली ईयरफोन कनेक्ट हो जाता है और फ़ोन से आवाज़ आनी बंद हो जाती है। तो इस समस्या को आप बहुत ही आसानी से सॉल्व कर सकते हो। इसका पहला तरीका है कि आपको अपने फ़ोन का ईयरफोन का जैक होता है उसे अच्छे से साफ़ कर लेना है। ईयरफोन को जैक को अच्छे से साफ़ करने के बाद आपके फ़ोन से ईयरफोन मोड का ऑप्शन हट जाएगा। लेकिन इसके बावजूद भी ईयरफोन मोड का ऑप्शन नहीं हटता है, तो इसके लिए आपको दूसरा तरीका अपनाना होगा। दूसरा तरीका अपनाने के लिए आपको प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी। तो एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए आपको प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपको इस सर्च बार में सर्च करना है ईयरफोन मोड ऑफ। इतना सर्च करने के बाद आपके सामने इस प्रकार की एप्लीकेशन आ जाएगी। सिंपली आपको इस वाली एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है और इसे इंस्टॉल करने के बाद आपको इसे ओपन कर लेना है। तो गाइस, मैंने पहले से ही इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके रखा है, तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। इसे ओपन करने के बाद आपके सामने काफ़ी सारे ऐड आएंगे। तो गाइस, सिंपली आपको इन ऐड को स्किप कर देना है। ऐड को स्किप करने के बाद आपके सामने ये एप्लीकेशन कुछ इस प्रकार से शो हो जाएगी। तो गाइस, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन शो हो रहा है इनेबल डार्क मोड। यहाँ से आप अपनी स्क्रीन को डार्क भी कर सकते हैं। इसे इनेबल करके आपकी स्क्रीन डार्क हो जाएगी। तो दोस्तों, इस एप्लीकेशन में यहाँ पर दो ऑप्शन शो हो रही हैं। पहला ऑप्शन ईयरफोन मोड का और दूसरा ऑप्शन स्पीकर वाला। तो हमें अपने फ़ोन का स्पीकर चालू करना है। तो फ़ोन का स्पीकर चालू करने के लिए हमें इस सेंटर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद ये ग्रीन कलर का हो जाएगा। अब दोस्तों, आपके फ़ोन का स्पीकर चालू हो चुका है। आपके फ़ोन से ईयरफोन मोड का ऑप्शन हटे या ना हटे, लेकिन फ़ोन का स्पीकर चालू हो जाएगा, जिससे आप अपने फ़ोन में ऑडियो वीडियो आसानी से सुन सकते हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही बेल आइकन को दबा के प्रेस कर लेना, जिससे आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें।